हेलो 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 गाइस क्या हाल है अभी मैं आया हुआ हूँ फूड स्ट्रीट में और ये स्ट्रीट है जकार्ता में इसका नाम है चिन्नेरे फूड स्ट्रीट और इसका यहाँ पे एक कत्वा भी लगा हुआ है वो मैं आपको दिखाता हूँ चिन्नेरे गार्डन फूड स्ट्रीट ये लोकेशन है भाई नोट कर लो अगर किसी ने आना हो तो, तो भाई बड़ी खूबसूरत जगह है ये इसका एक डेक बना हुआ है ठीक है एक लेक के किनारे पे ये डैक बना हुआ है रात का वक्त है लेक साफ नजर आ रही ही नहीं होगी आपको थोड़ी सी फ्लैश ऑन की है आपको नजर आ रही हो लेक। ये सारी यहाँ से यहां तक एक फूड स्ट्रीट है खामोश, पीस काम यहाँ पे आप बैठे अपने लव्ड वन के साथ लव वन का मतलब ये नहीं है कि लड़की ही होनी चाहिए भाई बहन जिनसे आप प्यार करते हैं आपके माँ बाप भी हो सकते हैं दादा दादी भी हो सकते हैं ठीक है ना हर वक्त लव वन को जो है ना नेगेटिव सेंस में नहीं लेना आप लोगों ने ठीक है बहुत बड़े प्यारे लगे हैं चलें अब यहाँ पे चलते हैं मैं थोड़ा सा आपको रिव्यू करवा देता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या मिल रहा है यहाँ पे कुछ चीज़ें जो है ना अमेजिंगली मुझे नजर आई हैं ठीक है ना पहले तो मैं ये दिखाता हूँ कि यहाँ पे बैठ के हमने पीनी है एक चाय वो चाय जिसका मैं बड़ी शिद्दत से इंतज़ार कर रहा था वो मुझे वो आप यहाँ पर फाइनली मिल गई है मैंने आज तक पी नहीं है वो कहते हैं कि वो सिमिलर होती है इंडियन चाय और पाकिस्तानी चाय के हिसाब से उसको तहतरी बोलते हैं सो दिस इज़ सिटिंग एरिया आई रियली लाइक दिस ओके सो अमेजिंग थिंग इज़ दैट कि यहाँ पे एक शॉप का नाम है बिरयानी यहाँ पे बिरयानी अवेलेबल है राइट right. यहाँ पे शीशा भी मिल जाएगा आपको स्टार्ट फ्रॉम फिफ्टी थाउजेंड इंडोनेशियन रुपया थाउजेंड मीन्स फाइव हाउसी डॉलर ओके आइसक्रीम्स हैं यहाँ पे नासी बिरयानी नासी बिरयानी मीनस राइस इंडोनेशिया बिरयानी हमारी बिरयानी है ठीक है और ये फिफ्टीन थाउजेंड यानी कि फिफ्टीन ऑजी डॉलर रिपीट ऑजी डॉलर नॉट अमेरिकन डॉलर ओके एक सिंपल फार्मूला है यहाँ पर लोग ऑस्ट्रेलिया को बहुत फॉलो करते हैं तो ऑजी के अंदर ये चीज़ें जो है ना कैलकुलेट करेंगे और ये अंकल योग साहब हैं ये क्या बेच रहे हैं भाई अंकल योग साहब जो है ना ये काफियाँ बेच रहे हैं योगर्ट बेच रहे हैं योगर्ट बड़ी मज़े की होती है ठीक है और ये स्टेक है यहाँ पे बहुत पीसफुल और काम इन्वायरमेंट है एक वजह ये भी हो सकती है कि ये जो है ना आज यहाँ पे संडे और सैटरडे संडे नहीं है वर्किंग डेज हैं तो मैं यहाँ पे आया हूँ आज मंगलवार दिन तो कोई रश नहीं है अच्छा अब यहाँ पे हमने ने ऑर्डर करनी है जो हमें मिली है अच्छा। इसके बारे में ये कहते हैं कि इंडियन कॉफी चाय की तरह ही होती है और इसको ट्राई करते हैं ये नीचे भी एक चाय की तरह लगे लेकिन ये चाय नहीं एक कॉफी है कॉफी को इंडोनेशियन में कॉफी बोलते हैं तो ये याद रखना आपने ठीक है और राइट इज गुड और ये एक चाइनीज रेस्टोरेंट है और यहाँ पे मुझे नजर आई थी चाइना की जो मोस्ट फेमस डिश है उसका नाम है हॉट पॉट पुख्का यार यहाँ पे लोगो चल रहा था कहाँ चला गया हाँ ये भी इसके साथ ही है ये आ, नहीं ये तो यार वो अभी यहाँ पे आ जाएगी तस्वीर तो मैं दिखाता हूँ आपको हॉटपॉट बन रहा था ये दिस इज काइंड ऑफ हॉट स्पॉट लेकिन इसमें थोड़ा सा इंडोनेशियन टच है ठीक है ना चाइना में ऐसा ही होता था और इसी तरह के पीछे जाते थे गर्म गर्म पानी में आप डालते हो उठा के इस टेक को फौरन वो आ, क्या कहते हैं पक जाता है और फिर डिफरेंट हंड्रेड काइंड ऑफ सॉसिज होती हैं ठीक है उसमें आप डबोर डबो के पीते हैं और खाते हैं और ये बड़ा मतलब इनको बड़ी चाइनीज़ लोगों को तो बहुत स्पाइसी लगती थी लेकिन भाई हमें तो कोई स्पाइसी नहीं लगती रही टोफू तो शोफू और येफ वगैरह ये सीधा पानी में डालते थे और उसके बाद यहाँ ये पानी आ गया अगर आपने फ्राई करना है तो ऊपर वो ये जगह जो है ना यहाँ पे फ्राई कर सकते हैं सीधा अगर आपने पानी में उसको नहीं करना तो खैर ये इनकी भाई चाइना की फेवरेट तीन डिशों में से एक था ठीक है तो इतफफाक से मैं यहाँ पर आया मुझे बड़ा मज़ा आया यार बड़ी अच्छी जगह है और काफ़ी मतलब है तो अभी मैं ऐसा कर रहा हूँ कि हमने अभी तहतरी ऑर्डर करनी है तहतरी को हम देंगे और आपसे फिर बाद में बात करते हैं अच्छा भाइयों तहतरी अगर आपने ढूंढनी है तो मी अच्छे जहाँ पे आपको मी अच्छे नज़र आएगा तो समझ लेना वहाँ तहतरी होगी क्योंकि ये प्रोविंस अच्छे प्रोविंस है इनका और ये उनकी खासियत है ठीक है ना तो तहतरी अक्सर यहाँ पे ही मिलती है आपको अच्छी वाली भी यहीं पे मिलेगी क्योंकि ये इनकी ही स्पेशलिटी है तो भाई तहतरी हमने ऑर्डर कर दी है तहतरी की जो वो प्राइस है वो मैं अजी डॉलर में आपको बता रहा हूँ वो पर है यहाँ पे टू डॉलर और अच्छा ये चकता है तो थोड़ा सा महंगा तो होगा दूसरा ये एक तरह की फूड स्ट्रीट है तो इस्टेब्लिशमेंट है यहाँ पे मतलब के स्टैब्लिश एरिया है थोड़ी सी एक्सपेंसिव एक्सपेंस होगी एक्सपेंसिव होगी अच्छा तो अब आ, और एक्सपेंसिव इस वजह से भी है क्योंकि ये एक तरह का मतलब लग्जरी थोड़ा सा लग्जरी टाइप का एरिया है तो इन्होंने कराई शराई जैसे देने होते हैं यार तो थोड़ा सा वो महंगी आपको चाय मिल रही है दो डॉलर की और डॉलर की ठीक है ना पाकिस्तानी कोई बन जाते हैं यार एक सौ दो तो सौ का डॉलर लगा लो यार ठीक है ना चार सौ रुपये का ठीक है तो ऑर्डर कर दी है जैसे ही आती है आपको दिखाता हूँ मेरी एक्सपेक्टेशन तो बढ़िया आई हैं क्योंकि भाई मैंने इतनी तारीफ़ उसकी सुनी है और आज मैं इसको पीने लगा हूँ तो मैं बड़ा ही एक्साइटेड हूं। आई होप मेरी एक्सपेक्टेशन पूरी होंगी तो अभी मैं बैठा हूँ यहाँ पे इस टैक्स पर बैठा हूँ तो लेके बैठे रोमांटिक माहौल जो है अपना लेक के पास वहाँ बैठेंगे और इन्जॉय करेंगे नाम बड़ा ज़बरदस्त है ठीक है ना ता तो ठीक है ना क्या है इसमें क्या फील आप लोग मुझे कमेंट में बताइए क्या फील आ रही है सहस्त्रई सुन के कि तन बदन में आग लग जाएगी सहस्त्र अति मत जाएगी <laughs> तो जो भी है तो भाई भाइयों सहस्त्रई आ गई है फाइनली और उसके साथ मैंने एक और चीज ऑर्डर की है रोटी समथिंग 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 ओके उसका एग्जैक्ट नाम जो है ना मैं यहां पे डाल दूंगा ये नहीं याद रहा ठीक है और वो मैंने ऑर्डर की है वन ऑसी डॉलर की और ये मैं आपको दिखा देता हूँ और तो यार ये यहाँ पे स्टॉक के साथ पीनी पड़ेगी यार ये तो क्या देख लेंगे जैसे कि क्या है ठीक है ना तो अभी इसको पीते हैं और फिर देखते हैं कि क्या टेस्ट है अच्छा तो फिर अब इसको पीते हैं देखते हैं कैसा टेस्ट है हाँ लेकिन इससे पहले मैंने जाना है लेक वाली साइड पे बस वो है लेक साइड है पीर रुपैन के आ गए हैं झील के किनारे और हमारे साथ है हमारी तस्तरी और ये है रोटी रोटी फुल रोटी चने रोटी चने इट इज ऑल्सो स्पेशलिटी ऑफ अच्छे और राइट right, ये भी अच्छे की स्पेशलिटी है ये एक तरह की पूरी की तरह है टेस्ट नहीं किया टेस्ट करता हूँ यार अभी आपको वैसे बता देता हूँ गुड hmm, ये ऑलमोस्ट पूरी की तरह है थोड़ी सी नमकीन ज्यादा है उसका उससे मेरे ख्याल में नमक थोड़ा ज्यादा पटल गया इसके अंदर अदरवाइज इट्स वेरी गुड वन हाउद डॉलर ओके रही बात तैदरी की यार एक्सपेक्टेशंस बहुत हाई कर ली थी मैंने तैतरी के साथ और वो धड़ाम से गिरी है इतनी भी धड़ाम से नहीं गिरी फिफ्टी परसेंट गिर गई है चोको टाइप का टेस्ट आ रहा है इसके अंदर तैतरी के अंदर और मीठा नॉर्मल है ठीक है जैसे होना चाहिए कम ही मीठा पीना चाहिए और वो कोई कड़क सड़क नहीं है कुछ भी कोई थर नहीं मछली बल्कि पीने के बाद नींद सी आ रही है हमारे लिए हम पाकिस्तानियों के लिए तो ऐसी ही है कोई कड़क चाय नहीं है दूध से भरी हुई है जिनको दूध पत्ती का शौक़ है उनको भी मज़ा नहीं इसलिए नहीं आएगा क्योंकि इसमें पत्ती कम है ठीक है ना और दूध भी उस तरीके से बॉयल नहीं किया हुआ उसका झाग बनाया गया है एनी तो ये एक छोटा सा व्लॉग था मैं यहाँ पे आया इतफाकिया तौर पे और मैंने यहाँ पे जो है ना अच्छे रेस्टोरेंट देखे शीशा कॉर्नर देख लिया शीशा जो है ना अब यहाँ पे काफ़ी फेमस होता जा रहा है मैंने काफ़ी मॉल्स में देख लिया है एक शीशा बार है वहाँ पे काफ़ी सारे लोगों ने वीडियोस बनाई है मैं भी वहाँ जाऊँगा जाऊँगा तो वीडियो बनाऊँगा और मजदीद आपको डिटेल दूंगा सारे के बारे में और मैं एक मॉल में गया था तो वहाँ पे शीशा उनके भी जो फूड कोर्ट था वहाँ पे भी, भी शीशा हाउस बना हुआ था यहाँ पे भी, भी शीशा के हाउस कैफे कह लो आप वो बना हुआ था मीनस के ये कल्चर यहाँ पे जो है ना वो हो रहा है प्रमोट हो रहा है और बाइव वासी डॉलर अगर दो सौ रुपये का वासी डॉलर भी है तो हज़ार रुपये का आपको शीशा पड़ता है स्टार्टिंग फ्रॉम ठीक है यहाँ पर वो फ्लेवर डिफरेंस और ये वो ठीक है ना उसके हिसाब से आपको पे करना पड़ता है मैं कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोगों को यहाँ इंडोनेशिया के कल्चर के बारे में बताऊँ लोगों के बारे में बताऊँ यहाँ क्या फैसिलिटीज़ हैं ये बारे में बताऊँ और यहाँ पे क्यों आना चाहिए सैर करने के क्या मौाक़े हैं और इन द एंड में आपको बता दूँ इंडोनेशिया इज द वर्ल्ड मोस्ट ब्यूटीफुल कंट्री आप उबर करके देख लोड ऊब करके देख लो इन द वर्ल्ड ये दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क है मुझे यकीन नहीं आया था बिल्कुल यकीन नहीं आया था मैंने खुद सर्च किया मुझे लगा कि यार यूरोप भरा पड़ा है अब मेरे नज़दीक न्यूज़ीलैंड दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क था न्यूज़ीलैंड दूसरे नंबर क्या था फायदा लेकिन इंडोनेशिया में देखे किसी नज़र में नहीं था सोच में नहीं था कि दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क है और ये दुनिया का खूबसूरत तरीन मुल्क है वाकई और जहाँ पे इतनी हिस्ट्री इतना रिच है इतनी हिस्ट्री है इतनी कल्चर ज़बरदस्त कल्चर है फूड भरा पड़ा है ठीक है ना मैं ये कहूँगा कि इनकी हिस्ट्री तो एक्सप्लोर ही नहीं हुई तो मेरा मकसद ये यही है कि आप लोगों को यहाँ के लोगों के बारे में भी बताऊँ और आप लोग यहाँ पे आएँ विज़िट करें सैर करें घूमें फिरें चिल करें ठीक है मुस्लिम कंट्री है सब कुछ हलाल मिलता है कोई टेंशन नहीं है सेफ्टी सिक्योर सिक्योर है यहाँ पे दो है पे पे बजे भी मोटरसाइकिल जा रही कोई खतरा नहीं है खतरे की बात नहीं है ये नहीं मैं कह रहा नहीं होते यहाँ पे इंसिडेंट होते हैं यहाँ पे भी बुरे लोग हैं चोरियां हैं लेकिन रेशो देखी जाती है ठीक है ना यहाँ पे उस तरह के केस नहीं होते जैसे खुदाना खाता हमारे मुल्क में हो रहे अल्लाह माफ करे के खबरों से निकाल के मतलब आप समझ जाए अल्लाह माफ करे तो बहुत और बहुत और कंट्री है, है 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 ज़रूर आना आना चाहिए, विजिट करें, करें, फ़ैमिली के के साथ साथ हनीमून ठीक ठीक शादी हुई है या बच्चों चाहते हैं, इस है ना? So, Bali, cool Anyways, मैं करना फिर मैं बात को लंबी कर जाता हूँ एनी वेज टेक केयर सी यू सोन और इंजॉय करें अपना ख्याल रखें लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दिया करें थैंक यू वेरी मच और मुझे कमेंट करके बताया करें कि मेरी वीडियोस कैसी लग रही है मैं इसमें क्या इनकॉर्पोरेट करूं क्या चीज़ें बुरी हैं ताकि मैं उसको सही करने की कोशिश करूं थैंक यू अल्लाह हाफिज़